हेलो दोस्तों, जय हिंद। वेलकम टू माय चैनल डिफेंस एंड स्पोर्ट्स आर्मी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ असम राइफल्स टाइपिंग टेस्ट के ऊपर कि असम राइफल में टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है। अगर आपने भी फॉर्म अप्लाई किए हैं क्लर्क के और पीए के लिए तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। इस वीडियो में आज हम क्लियर करेंगे कि असम राइफल्स में टाइपिंग टेस्ट कैसे लिया जाता है, क्या प्रोसेस होता है, क्या प्रोसीजर होता है एक क्लर्क और पर्सनल असिस्टेंट के लिए, जो कि अगर आप टाइपिंग टेस्ट आप देने जा रहे हैं तो आप किस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट वहाँ पे क्लियर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। पॉइंट फर्स्ट पे दोस्तों आते हैं। पॉइंट फर्स्ट में आपको पता है कि क्लर्क और पीए का पहले दिन फिज़िकल है। बहुत कैंडिडेट डाउट में थे कि सर पहले पहले दिन क्या होगा, वहाँ पे हमारा फ़िज़िकल होगा या हमारा टाइपिंग टेस्ट होगा। तो मैं बता दूं, पहले दिन सिर्फ आपका फ़िज़िकल होगा। फ़िज़िकल में क्वालिफाइड बच्चे, जो बच्चे फ़िज़िकल में क्वालिफाई होंगे उसको सेकंड डे वहाँ पे रिपोर्ट करना होगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है दोस्तों, सेकंड डे आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा और टाइपिंग टेस्ट को ही ट्रेड टेस्ट भी कहा जाता है। बहुत लोग तो इसी कन्फ्यूज़न में अभी भी जी रहे हैं कि ट्रेड टेस्ट क्या होता है और टाइपिंग टेस्ट क्या होता है। तो क्लर्क वालों का ट्रेड टेस्ट ही टाइपिंग टेस्ट होता है। तो चलिए दोस्तों, बात आगे बढ़ाते हैं। सेकेंड डे जब आपका टाइपिंग होगा तो वहाँ पे आपको टाइपिंग में चॉइस मिलेगी, आप इंग्लिश में करना चाहते हैं या हिंदी में करना चाहते हैं, वहाँ पे आप उससे बता सकते हैं। पॉइंट थर्ड में आते हैं। पॉइंट थर्ड में मैं आपको बता दूं कि आप नॉर्मल कीबोर्ड में टाइपिंग की प्रैक्टिस करें। वहाँ पे कोई आपको हाईटेक कीबोर्ड या कोई मॉडर्न कीबोर्ड नहीं मिलने वाला, आपको वहाँ पे नॉर्मल कीबोर्ड मिलेगा। नॉर्मल कीबोर्ड पे ही टाइपिंग की प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें। आते हैं पॉइंट फोर पे। तो फोर्थ पॉइंट में आपको बता दूं कि आप टाइपराइटर के ऊपर थोड़ी हार्ड प्रैक्टिस करें। टाइपराइटर के ऊपर हार्ड प्रैक्टिस करने के लिए मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि टाइपराइटर पे टाइप करने वाले का एक फ़ायदा आपको वहाँ पे ये मिलेगा कि जो आप फ़ॉन्ट कीबोर्ड के फ़ॉन्ट दाबने की जो आपकी स्पीड है वो ज़्यादा आपकी बढ़ जाएगी। तो आप वहाँ जब टाइप करोगे तो आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इजीली टाइप कर सकते हो। आते हैं दोस्तों फिफ्थ पॉइंट पे। तो अब फिफ्थ पॉइंट हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि असम राइफल्स के टाइपिंग टेस्ट में अगर आपको सेलेक्ट होना है तो आपको इन दोनों चीज़ पे बहुत ध्यान रखनी है, जो कि है आपकी स्पीड और एक्यूरेसी। पूरा स्पीड और एक्यूरेसी का ही खेल है टाइपिंग टेस्ट में। आपकी स्पीड के साथ साथ आपकी एक्यूरेसी, और इन्हीं दोनों का रेशियो निकाला जाएगा। स्पीड और एक्यूरेसी के रेशियो पे ही आपका सिलेक्शन होगा वहाँ पर टाइपिंग टेस्ट में। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बता दूँ, अगर आपकी स्पीड 48 वर्ड पर मिनट है तो आपका जो एक्यूरेसी है वो आपका 80 टू 85% तक होना चाहिए। तो ये आपका एक्यूरेसी होगा वहाँ पे सिलेक्शन लेने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं हम सेवन्थ पॉइंट पे, जो कि ये सेवन्थ पॉइंट है। ये मेरी तरफ से टाइपिंग टेस्ट में एक टिप्स है जो कि बहुत ही आप लोग को काम आएगा वहाँ पे। तो मैं बता दूँ, लेंदी वर्ड्स और लेंदी पैराग्राफ्स उसको लिखने की यहाँ पे आप प्रैक्टिस करें। लेंदी वर्ड्स और लेंदी पैराग्राफ को लिखने की प्रैक्टिस करें। ये आपको टाइपिंग टेस्ट में बहुत ज़रूरी है। जब आप ये लिखेंगे तब आपको पता चलेगा वहाँ पे कि जब आप कितनी आपकी स्पीड है, वहाँ से आपकी स्पीड भी इंक्रीज़ होगी और आपकी एक्यूरेसी भी आएगी। एक्यूरेसी के लिए मैं बता दूं दोस्तों, वर्ड को करेक्ट लिखने की कोशिश करें, बैक स्पेस यूज़ ना करें, तो आप अपनी एक्यूरेसी पे भी आप फोकस कर सकते हैं। अब आते हैं हम दोस्तों एट्थ पॉइंट पे। तो एट्थ पॉइंट है हमारा कि दोस्तों वहाँ पे जो आपका बैक स्पेस है वो लॉक होगा। बैक स्पेस आपको यूज़ करने के लिए नहीं दिया जाएगा। हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, इसमें कुछ एरर आपको जो है वो आपके एरर माफ़ होंगे। कुछ एरर यहाँ पे आपको माफ़ किए जाते हैं। जब आप टाइपिंग टेस्ट देंगे तो वहाँ पे आपको इसके बारे में क्लियर किया जाएगा कि आपको कितने एरर दिए जाएंगे, और उसके बाद आपका जो बैक स्पेस है वो ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा वहाँ पे। तो इसके लिए मैं आपको पहले बता देता हूँ कि बैक स्पेस आपको कुछ समय बाद आपका लॉक हो जाएगा, और ये बात वहाँ पे आपको क्लियर करेंगे। नाइन्थ पॉइंट पे आते हैं कि टाइपिंग टेस्ट आखिरकार होगा किस पे। तो मैं बताऊँ, टाइपिंग टेस्ट आपका असम राइफल्स के पर्सनल सॉफ्टवेयर पे ही होगा। ठीक है दोस्तों, असम राइफल्स के पर्सनल सॉफ्टवेयर पे ही टाइपिंग टेस्ट होगी। टाइपिंग टेस्ट कहीं और आपका किसी दूसरे सॉफ्टवेयर पे नहीं कराया जाएगा। और उसके बाद टेंथ पॉइंट पे आते हैं
कि सिलेक्शन के लिए, टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई करने के लिए और सिलेक्शन लेने के लिए आखिरकार हमें कितना वर्ड पर मिनट लिखना है और कितनी एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो मैं बता दूं, अगर आप एटलीस्ट 48 वर्ड पर मिनट और एक्यूरेसी 84% अपनी रखते हो तो आप इजीली टाइपिंग टेस्ट वहाँ पे क्वालिफाई कर जाएंगे। और टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई के लिए आपको इतना होना ज़रूरी है। अगर आप इससे ऊपर जा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो आप एकदम सेफ़ जोन में हो, आपको डरने की कोई बात नहीं है। टाइपिंग टेस्ट क्लियर होने के बाद वहाँ से आपको सीधा मेडिकल के लिए भेज दिया जाएगा। 11th पॉइंट आपको मैं बता दूं कि टाइपिंग टेस्ट ही क्लर्क और पीए वालों के लिए सबसे टफ़ कंपटीशन होता है। ठीक है दोस्तों, सबसे टफ़ कंपटीशन आपका टाइपिंग टेस्ट ही होता है, जिसमें से 50 में से ओनली 10 कैंडिडेट्स ही सेलेक्ट होते हैं। ये बात कोई मैं फेक नहीं बोल रहा हूँ, ये बात जो कि आपने कभी टाइपिंग टेस्ट किसी भी एग्ज़ाम में दिया होगा, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो। तो मैं बता दूँ 50 में से ओनली 10 कैंडिडेट्स ही इसमें सेलेक्ट होते हैं। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि टाइपिंग टेस्ट की भी तैयारी करें, क्योंकि इस बार असम राइफल्स में कुछ चेंजेस हुए हैं कि इस बार फिज़िकल के सेकंड डे ही आप लोगों का वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो अपनी प्रैक्टिस करते रहें, फ़िज़िकल के लिए भी प्रैक्टिस करें, क्योंकि डे 1 आपका फ़िज़िकल है। तो अपनी फ़िज़िकल की भी प्रैक्टिस करते रहें, टाइपिंग की भी तैयारी आप लोग करते रहें। और अगर आपको कोई भी मन में अगर आपके डाउट है तो वो मुझसे पूछें, मैं आपके डाउट क्लियर कर दूँगा। और मेरे चैनल पे बने रहें, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, जय हिंद।